अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये टोटके आज़माएं और खांसी को भगाएं। कैसे हैं दोस्तों? आज आपके लिए खांसी को ख़त्म करने के बेहतरीन टोटके लेकर हाजिर हुआ हूँ। जैसी ही खांसी होगी और कितनी ही पुरानी खांसी होगी, इंशाअल्लाह खांसी का ख़ात्मा होगा, सीने का दर्द ख़त्म होगा, गले की सफाई होगी, बलगम दूर होगा, सीने का दर्द और इन्फेक्शन ख़त्म होगा, खांसी का फौरी ख़ात्मा होगा। आपको खांसी के 13 इलाज बताए जाएंगे जो आपको आसान लगें और आपकी तबीयत के मुवाफिक हों तो उस इलाज को करना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल खांसी का ख़ात्मा होगा। हर तरह के खांसी के मरीज़ दिन में कई मरतबा खालिस शहद चाटें। खांसी बल्कि गले के हर तरह के दर्द में भी फ़ायदा होगा। दूसरा इलाज, अगर काली खांसी हो तो मुनासिब मिक़दार में पिसी हुई खुश्क अदरक खालिस शहद पर छिड़क दीजिए और 7 दिन तक सुबह शाम थोड़ा थोड़ा चाट लीजिए। काली खांसी के साथ साथ हर तरह की खांसी ख़त्म हो जाएगी। तीसरा इलाज, हर घंटे के बाद एक लौंग मुंह में रखकर चबाते और चूसते रहें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल खांसी का ज़ोर टूट जाएगा। चौथा इलाज, पुदीने का रस पीने से भी इंशाअल्लाह खांसी दूर हो जाएगी। पांचवा इलाज, चंद खजूरें खाकर 1 कप नीम गर्म पानी पी लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल बलगम पतला होकर खारिज हो जाएगा। खांसी और दम्मा दोनों के लिए इलाज फ़ायदेमंद है। छठा इलाज, तकरीबन 25 ग्राम अदरक के रस में शहद मिलाकर दिन में 3 मरतबा चाटने से भी बलगम खारिज हो जाएगा। सातवां इलाज, थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च दूध में जोश देकर पी लीजिए। इंशाअल्लाह खांसी दूर हो जाएगी। आठवां इलाज, शहद में प्याज का रस मिलाकर पीने से हर तरह की खांसी में फ़ायदा हो जाता है। नौवां इलाज, 2 चम्मच अदरक का रस 1 चम्मच शहद मिलाकर पी लीजिए, खांसी से निजात मिलेगी। 10वां इलाज, किशमिश और शक्कर या अनार का छिलका चूसना खांसी के लिए मुफीद है। 11वां इलाज, गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी और देसी घी मिलाकर पीने से खांसी में फ़ायदा होता है। 12वां इलाज, पानी में थोड़ा सा नमक घोलकर पीने से इंशाअल्लाह खांसी को आराम मिलेगा। 13वां इलाज, रोज़ाना किशमिश के 40 दाने और 3 अदद बादाम, इन दोनों को मिलाकर खा लीजिए, खांसी में बहुत फ़ायदा होगा, बलगम निकलेगा, बलगम और नहीं बनेगा। नोट, शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीज़ को जिन चीज़ों से परहेज़ है वो चीज़ें इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। इस तरह के मज़ीद अच्छे इलाज आप तक पहुंचते रहेंगे। अगर किसी बहन भाई को कोई मसला भी हो तो वो ऊपर दिए गए नंबर के ज़रिए व्हाट्सअप कर दे। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मुफीद मशवरे आपको पेश किए जाएंगे और तिब्बी इलाज आप तक पहुंचाए जाएंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।